मैंने पहले भी बोला था और अब भी बोल रहा हूँ, इस मोबाइल कंपनी के कस्टमर कभी कम नहीं होने वाले। क्या हुई? बताता हूँ क्या हुई। अब आप खुद बताओ, अगर आपके फोन की डिस्प्ले खराब हो जाए और कंपनी वाले उसको बिल्कुल फ्री में सही करके दे तो आपको कैसा लगेगा? बहुत अच्छा लगेगा भाई, आप लोगों को अच्छा लगेगा, इसीलिए तो कंपनी वालों ने ये स्कीम निकाली है और उस कंपनी का नाम है OnePlus। और OnePlus के फोन में ग्रीन लाइंस का इशू सबसे ज्यादा देखने को मिलता है, लेकिन अब इसके सर्विस सेंटर पे बिल्कुल फ्री में डिस्प्ले सही होगा। पहले भी होता था लेकिन अब तो लाइफ टाइम कर दिया गया है, बट डिस्प्ले थोड़ा बहुत डैमेज नहीं होना चाहिए। और अगर विश्वास नहीं है तो सर्विस सेंटर चेकआउट कर लेना।